सो है गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर व्हाट्सएप नोटिफिकेशंस टोन नहीं बज रहा है तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सही कर सकते हो। मतलब कि व्हाट्सएप पे कोई भी मैसेज वगैरह भेजता है तो इसका जो साउंड होता है, इसका जो रिंगटोन होता है वो नहीं बजता है, नहीं वाइब्रेट होता है। तो व्हाट्सएप टोन नॉट वर्किंग, इस प्रॉब्लम को कैसे सही किया जाता है आज मैं आपको बताऊँगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आप व्हाट्सएप को ओपन करेंगे और साइड में आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाता है। आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, नीचे सेटिंग्स पे टच करेंगे, यहाँ पे नोटिफिकेशंस पे टच करेंगे। और गाइज यहाँ पे मैं आपको जो सेटिंग्स बताने जा रहा हूँ ध्यान से देखिएगा, इनको अप्लाई कर लेना, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहले आपको मैसेजेस में यहाँ पे नोटिफिकेशन टोन का ऑप्शन मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे नीचे साउंड और सेटिंग्स दो ऑप्शन मिल जाता है, तो आप साउंड इस पर टच करेंगे। आप सेटिंग्स पे भी क्लिक करके टोन सेट कर पाओगे। चलिए मैं साउंड पे टच करता हूँ। तो जैसे आप साउंड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके में यहाँ पे नॉन लगा होगा, तो इसीलिए रिंगटोन नहीं बजता होगा। अब इसमें आपको काफ़ी सारे रिंगटोन मिल जाते हैं। तो जिस रिंगटोन पे आप क्लिक करोगे ये प्ले हो जाएगा और आपको जो भी पसंद आता है उस पर क्लिक करके आप ओके कर देना, तो ये आपके नोटिफिकेशंस पे जाके सेट हो जाएगा। और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है, तो डिफ़ॉल्ट रिंगटोन ये है। तो चलिए मैं डिफ़ॉल्ट ही रहने देता हूँ और मैं ओके कर देता हूँ। तो इस तरीके से अपने मनपसंद की एक रिंगटोन ले लेंगे, वहाँ से ओके करेंगे। और देखो यहाँ पे आपको वाइब्रेट का ऑप्शन मिल जाता है, तो इसमें डिफ़ॉल्ट होना चाहिए, आप चेक कर लेना। नहीं है तो क्लिक करके डिफ़ॉल्ट कर लेना। उसके बाद में यहाँ पे लाइट में यहाँ पे वाइट होना चाहिए और यहाँ पे यूज हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशंस का ऑप्शन मिल जाता है, ये ऑन होना चाहिए, अगर नहीं है तो कर देना। सेम इसी तरीके से नीचे ग्रुप्स का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे अगर ग्रुप्स का जो नोटिफिकेशंस होता है उसका टोन चेंज वगैरह करना चाहते हो तो क्लिक करके कर लेना। अगर सेम रखना चाहते हो तो कुछ नहीं करेंगे। और नीचे आप आएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो रिंगटोन का ऑप्शन है, कॉल के जो रिंगटोन होते हैं ये अगर आप चेंज करना चाहते हो, नहीं बजता है तो वो भी आप यहाँ से ऑन कर सकते हो। इस पर क्लिक करेंगे, साउंड्स पे क्लिक करेंगे, डिफ़ॉल्ट रखोगे तो ऑटोमेटिकली जो व्हाट्सअप का होता है वही बचेगा। अगर आपने अपने मनपसंद का लगाना चाहो तो वो भी रख सकते हो। ओके, तो आप एक बार फिर से देख लीजिएगा सेटिंग्स, जैसा जैसा है सेम अपने व्हाट्सअप में कर लेना। ओके, तो अब आप सिंपल यहाँ पे बैक चले आइएगा और अभी दोस्तों आपके व्हाट्सअप की जो प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाएगी और व्हाट्सअप का जो टोन है वो बजने लगेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए अभी मैं दूसरे फ़ोन से अपने ही इस नंबर पे करता हूँ एक मैसेज और आपको दिखाता हूँ। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, आप यहाँ पे दोस्तों मैसेज का जो टोन होता है, जो साउंड होता है वो यहाँ पे वाइब्रेट कर रहा है, बज रहा है ना। तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे नोटिफिकेशंस का टोन बज रहा है और अभी जो प्रॉब्लम है वो सोल्व हो चुकी है। तो इस तरीके से गाइस, अगर आपके भी व्हाट्सअप नोटिफिकेशंस का टोन नहीं बज रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को ईजिली सोल्व कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आओ सब्सक्राइब करना। चलिए वीडियो को एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।